एक एक घर पकड़ लो सारे। मैं तो गया इधर। भाई ये बंदा तो मेरे घर में ही जाएगा, देखना एक ना एक। मैं इनको ढूंढता हूँ कि ये मेरा घर छोड़ दें। हाँ। भानु भाई घुस गए ना। मेरे को कुछ दिख नहीं रहा वैसे अपने घर में। नहीं है सामान। भाग लो। वे अभी भी भाग ही उतरे हम। मैं आगे ही जा रहा हूँ अभी भी। मिला ही नहीं कुछ अभी तक। वही तो कह रहा हूँ अभी सर्कल के बाहर, ये क्या चक्कर है। बड़े में भी सर्कल के बाहर उतर रहे हैं हम। भाई साहब मैं फायरिंग देख रहे हो? कांड पे गोली खाएंगे। पता ही नहीं कहाँ खाएंगे, कुछ नहीं मिला अभी तो। तू साढ़े जहाँ उतारेगा ऐसे ही करेगा तो। भाई मैं बंदे हैं बोला उधर। था। इस वाले घर में बंदा है। कुछ नहीं मिला भाई। मैं जो पिस्टल लेके बैठा हूँ, मैं आतिशबाजी साढ़े ऐसे कर रहे हैं, उतरने का मन नहीं कर रहा है इधर से। ऐसे ही मर जाऊंगा मेरे को तो लग रहा है। तू साले तू शॉर्ट तो गन लेके भागा हूँ, वो भी दो वाली। बेटे भानु भाई देख रहा है किससे मार रहे हैं, तू शॉटगन की बातें चल रहा है। भानु एक बंदा और है, नीचे मत जाइयो। नीले वाली कुटिया में है। कुतिया में। कुत्ते। वाह वाह, मैं यूजीआई मिल गई। नकली रिवॉल्वर। किसकी कुत्तियाँ फेल हो गई साली। कुत्तियाँ फेल हो गई। आ वाह, स्कारल भी मिल गई। बहुत हो गया तुम्हारा। आ जाओ भाई हमारे पास आ जाओ फिर। मेरे पास शॉट गन है सिर्फ, उसमें 5 गोलियां ही हैं। मुझे रास्ते में निपटा देंगे फिर तो। वाह। आता हूँ। अरे आ रहा हूँ मेरे भाई, आ रहा हूँ। मेरे को रुक पता जाओ, था देख के अगला आना थोड़ा। रिएक्शन। अगला रिएक्शन यही होगा, वाह। वो पेल वाह। दिया, पेल दिया। किसको? मेरे को। हेल्थ देखो। मार दिया। अरे रिवाइव करो भानु। बंदे है कहाँ? भानु ऊपर आ यहाँ गया, पे कौन ऊपर से? ऊपर। जो भानु कहाँ बैठा है यार। ठंड मेरी लगेगी। 2 हैं। चार है। पेल दिया। मैं भी आ ही रहा हूँ। अरे वाह। भाई मारा तो भानु ने है। जबरदस्त। इसको मार दिया। पर गया। गया गया। ओ भाई साहब। ओ भाई साहब टीम मार दी बंदे ने। भाई साहब।